हेलो माय फैक्ट चेक फैमिली, आज मैं बताने जा रहा हूँ 5 ऐसे फैक्ट जो आपको हिला के रख देंगे। फैक्ट नंबर 5, वेट, इस वीक के एंड तक हमें 100 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने हैं, तो आप इसमें अपने 2 सेकंड कंट्रीब्यूट कर सकते हो। धन्यवाद। और हाँ, कॉम्प्लीमेंट्री के लिए घंटी भी दबा देना। स्नेल्स को तो आप सभी ने जरूर देखा होगा, खासकर बारिश के सीजन में। लेकिन क्या आपको पता है कि एक सिंगल स्नेल के दांत 20 से 25 हजार तक हो सकते हैं? बिलीव नहीं होता तो आप इस पिक्चर में देख सकते हो। फैक्ट नंबर 4, अब मैं आपको एक मैथ्स का प्रॉब्लम दूंगा, आपको बस उसका आंसर कमेंट में बताना है। ट्रस्ट मी गाइस, आंसर देख के आप भी 1 सेकंड के लिए हंस पड़ोगे। अब सवाल ये है कि आपको 111 मल्टीप्लाई बाय सेम नंबर करना है, और जो भी आंसर निकलेगा उसे आपको बस कमेंट बॉक्स में लिख देना है, और जिसका भी पहला कमेंट होगा उसे पिन किया जाएगा। फैक्ट नंबर 3, बहुत से लोगों का ये मानना है कि अगर आप प्लांट्स के सामने म्यूजिक प्ले करते हो तो वो ज्यादा जल्दी ग्रो होते हैं। अब ये बात कितनी सच है वो मुझे भी नहीं पता, लेकिन आप इसे जरूर ट्राई कर सकते हो। फैक्ट नंबर 2, आप में से बहुत सारे लोगों ने बचपन में नहीं तो कभी ना कभी ये वाला कार्टून जरूर देखा होगा। इस कार्टून का नाम है विनी द पू, और ये पोलैंड में बैन है, स्पेशली पोलैंड के प्ले ग्राउंड और स्कूल वाली जगह पे। इसका रीजन ये बताया जा रहा है कि ये भालू नीचे से पैंट्स नहीं पहनता, इसीलिए वहाँ पे बैन है। फैक्ट नंबर 1, क्या आपको पता है कि प्लैनेट्स के भी आवाजें होती है? हाँ गाइस, जैसे कि हम जुपिटर की आवाज सुने तो हमें काफी हद तक पानी के अंदर रहने जैसी आवाज आएगी। अगर नेपच्यून की बात करें तो उसका साउंड ओशन वेव्स की तरह आता है, और अगर हम सैटर्न की बात करें तो उसका साउंड एक हॉरर मूवी के बैकग्राउंड म्यूजिक की तरह आता है। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।